नमस्कार ऑल इंडिया न्यूज मध्य आप लोग स्वागत मैं वन मुलानी आप देख रहे ऑल इंडिया न्यूज

सामान की हा त्यांच्या विरोधात आहे आता मत नास्तव नका ही लढाई सरसळ सरा लोकशाही विरुद्ध हुकुमशाही अशी लढाई आहे तुमच्या आयुष्याची लढाई आहे तुमच्या भावी पिढ्यांसाठी आम्ही लढतोय मी उद्धव ठाकरे म्हणून माझी लढाई नाही लढत मी तुमची लढाई लढतोय तुमच्यासाठी लढाई लढतोय तुमच्या भरोशावरती लढाई लढतोय तुमच्या जोरावरती आणि तुमच्या आशीर्वादावरती मी लढाई लढतोय आणि याच्यावर एक सुद्धा मत हे नास्ता कामा आहे तुम्ही जर का विचार केला प्रत्येक निवडणुकीत भाजप सत्तेवर जरूर आला आपली साथ होती आता ती गेलेली आहे आणि भाजपाच्या विरोधातली मत एकत्र केली तर भाजपचा पाला होतो आता तर आपली मतं त्यांच्यापासून तुटलेली आहे आता ही हुकूमच्या विरोधातली मतं ही घट्ट त्या घट्ट होऊन त्या घट्ट हातामध्ये मशाल पेटली पाहिजे एक भारती ताईसारखी तुमच्यातलीच त् एक महिला साधी महिला आदिवासी तुमच्या प्रश्नाची जाळ असणारी हा आवाज लोकसभेमध्ये उठलाच पाहिजे तुमचा आवाज लोकसभेमध्ये जर कोणी तर तुमच्या व्यथाने वाचा वाचा फडेल तर ती भारतीत आहे पण आज पण आम्ही सुद्धा स्वीकारलं होतं बाहेरून आलेलं पार्सल स्वीकारलं होतं आता भाजपला सावरायला कोणीच नाही आहे म्हणून कोणाला तरी केलंय उभा पण आता चुकू नका आणि मला विजय हा साधा सुद्धा विजय नको हुकुमशाहाचं डिपॉझिट जप्त करून विजय पाहिजे आणि हा विजय मिळाल्यानंतर हा विजय हा महाविकास आघाडीचा नुसतं असेल उद्धव ठाकरेचा विजय तुमचा असेल तर तुम्ही तुमच्या विजयाचे शिल्पकार असणार आहात आणि मला खात्री आहे की एकदा तुम्ही ठरवलात तर ते त्यांच्याकडे किती यंत्रणा असू दे तुम्ही फक्त एका बोटाने इता बोटा ने हुकुमशाहीचा पराभव करू शकता नाही तो तुम्ही कराल एक तो, आपकी तो, जाए जाए की खात्री बाळतो आणि आपले नजा घेतो जय हिंद जय महाराष्ट्र धन्यवाद साहेब राष्ट्रगीत होईल क्यों क्योंकि आपको तो अपने काम पर विश्वास नहीं है आप कुछ काम किया नहीं है इसलिए आप राम के नाम पर सत्ता मांग रहे हैं दो तो करोड़ तो लोगों तो तो का तो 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 ता रोजगार देने का इनका वादा अमित शाह जी ने ना तो नौकरी के बारे में बात की ना तो रोजगार के बारे में बात की और ना तो महंगाई के बारे में बात की अगर उन्होंने बात की तो हिंदू तो और मुसलमान की तो बात की बारे में बात की अगर उन्होंने बात की तो पाकिस्तान के बारे में बात की यहाँ पर मीडिया मेरे सामने मेरे पत्रकार बंधु खड़े हैं मैं उनसे उस, अर्चना करता हूं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूं आप लोग पाकिस्तान के बारे में दिखाते हैं कि महंगाई इतनी है तो जरा यहाँ के बारे में भी दिखा दीजिए कि अरहर की दाल एक सौ सत्तर रुपए के पार हो चुकी है ये आप लोगों से मेरी गुजारिश है अब मैं आना चाहता हूं मुझे समय जिन गद्दारों को जिन गद्दारों को गद्दारों के सरदार, इन लोगों ने शिवसेना को तोड़ मरोड़ करके सत्ते पर बिठाया उनके बारे में अमित शाह कहते हैं ओरिजिनल शिवसेना के से मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी तो मैं आज अमित शाह आपसे पूछना चाहता हूं सिद्ध जी से पूछना चाहता हूँ कि आपके अंदर अगर हिम्मत है और आपके अंदर अगर आपकी औकात है तो आप अपने नाम के आगे एक के बारह साल ठाकरे करो पाइए हमारी ताकत सामने है और ये चालीस गए तो कौन गए अली बाबा के कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्तों चालीस बनाने वाले मेरे सामने मौजूद है ये शिवसैनी मौजूद है ये शिव सैनिकों की तरफ सेना चाहता हूं कि हम तो दरिया है आपके बारे में हम तो दरिया है अरे हमें अपना हुनर मालूम है अरे जिस तरफ चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा सीबी और ईडी के साथ में कुछ करके हमने जहां जहां चाह वहां सरकार बनाया और पार्टी को तोड़ा पत्रकार जो मेरे पूछते हैं कि आपने शिवसेना क्यों तोड़ी शिवसेना क्यों छोड़ी तो कहते हमारा हमारा हिंदुत्व तो खतरे में था अब्दुल सत्तार जी आप बताइए अरे आपका कौन सा हिंदुत्व तो खतरे में था और ये कहते हैं है हम ये हिंदुत्व तो खतरे में था आप बताइए आपका हिंदुत्व तो आर की सेना में जिसे नेवी कहते ने उनका छत्रपति स्वामी महाराज की सेना में सिद्धि संबल हुआ करते थे और महाराज के अंगरक्षक रक्षक दौलत खान हुआ करते थे औरंगजेब और की जेल से छुड़ाने में जो मदद किया अरे वो मेरा मुसलमान जिसे मैं साल के लाकर चक चाहता हूँ जिसका नाम मदारी मेहतर था ज्यादा नहीं तो कहूंगा लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि आप लोग यहाँ पर जो उपस्थित हैं आप लोग समझ लीजिए कि आने वाले समय में आप अपना अमूल्य बोध आप बाहर जाके लोगों को समझाना है ये मशाल पर देना है और जो मसाल छत्रपति शिवाजी महाराज के महाराज में जो तो लोगों के दिलों में धड़क रही है जो शिव सैनिकों के धनक में दिलों में धड़क रही है वो चार जून को पैतीस के बाहर आना चाहिए और एक गद्दारों को सिखाना है आपको भारतीय ताई हमारे उम्मीदवार है उनके तरफ से शेर अर्ज करना चाहता हूं किसी को नशा अपने नाम का तो किसी को नशा अपने जान का अरे भारतीय आदत से मजबूर है अपनी इन्हें तो बस नशा है जनता के काम का जाते जाते एक शेर करना चाहता हूँ कि नूर बरसेगा हूर बरसेगा और लमहा ज़रूर बरसेगा अरे आप लोगों को देख कर ऐसा लगता है कि सारा वोट मसाइल पर ही बरसेगा धन्यवाद तो जय हिंद जय महाराष्ट्र